Hello my dear friends, I am Professor Vyam Khan and this is the part 6 of unit number 2 phase diagrams of subject materials and metallurgy. In today's video we are going to start the study of iron carbon diagram, which is also known as iron iron carbide diagram or iron iron carbon diagram. Okay, now this is very important topic of this subject because in every examination there is some part which is always asked from this iron carbon diagram. Okay, so without wasting much of time we will begin with our today's video. So the iron carbon, or also known as iron iron carbide or Fe3C phase diagram, in the simplest form steels and cast ions are alloys of iron and carbon. All of you know that steel or a cast iron is an alloy of iron when mixed with carbon. Now this iron carbon mixture is having certain amount of carbon present in it. Okay, now this amount varies. For steel it varies from 0.008 to 2% if the iron and carbon alloy, if that carbon percentage is up to 2%, then that specific alloy is called as steel, and if that percentage is more than 2%, up to 6.67 or 6.7%, then that specific alloy is called as cast iron. Okay, so that is the basic difference between steel and cast iron. Okay, then there are the different properties of steel, different properties with respect to cast iron. Cast ions are brittle, they are more harder, whereas steels are ductile, malleable, and they are softer as compared with the cast iron. Now this iron carbon phase diagram is a fairly complex one, but the part that we are going to study for this iron carbon diagram is up to 6.67% of carbon. Hum 6.67% carbon tak ka jo part hai wahi is iron carbon diagram mein ka hum kya karne wale hain, study karne wale hain. Okay, chalo theek hai, so let us begin. Hum start karte hain. This is a typical iron carbon diagram. This diagram is having various sections, various parts, various reactions, various phases, various temperatures involved in it. Okay, remember this diagram is plotted for an alloy of iron and carbon. That means on your x-axis the percentage of carbon will be mentioned. That means weight percent of carbon will be written on x-axis, it is called as composition, and on y-axis the temperature of the alloy or the temperature of the mixture will be mentioned here. Now on the left hand side the metal which is present is iron, that is Fe, and on right hand side the metal which is present is carbon. So as we move on the right side of this diagram, the amount of carbon increases. That means carbon is 0 here, at this point it will be 1%, at this point it will be 2%, and at the end it is 6.7%. So as we move on the right side of this diagram, the carbon percentage goes on increasing. Similarly, as we move upwards in this direction, जैसे जैसे हम ऊपर की direction में move करते हैं, that means the temperature of the mixture is increasing, or you can say directly the temperature is increasing. इससे जैसे जैसे आप ऊपर जाएंगे वैसे वैसे temperature बढ़ेगा, और जैसे जैसे right में जाएंगे जो percentage है carbon का वो बढ़ता जाएगा. Okay, ये चीज ध्यान में रखना. अब ये जो सबसे टॉप मोस्ट वाला कर्व आपको दिख रहा है, जो जहां से शुरू हो रहा है 1538 1539 डिग्री सेल्सियस से जो शुरू हो रहा है. ओके, सो स्टार्टिंग फ्रॉम हियर द कर्व इज मूविंग लाइक दिस एंड इट्स मूविंग लाइक दिस. सो दिस स्पेसिफिक कर्व इज
द लिक्विडस कर्व ऑफ दिस आयन कार्बन डायग्राम, इसको हम लिक्विडस कर्व बोलते हैं इस आयन कार्बन डायग्राम का। अब हम किस कर्व को लिक्विडस कर्व बोलते हैं, जिस लाइन के जिस कर्व के ऊपर अगर पूरा मेटल पूरा अलॉय अगर लिक्विड स्टेट में है तो उसको हम क्या बोलते हैं, लिक्विडस बोलते हैं, लिक्विडस कर्व या लाइन बोलते हैं। सो दिस इज योर लिक्विडस कर्व विच इज अबोव विच द टोटल मेटल प्रेजेंट इन इट इज इन यस लिक्विड स्टेट। सो दिस इज द मेल्टिंग पॉइंट ऑफ योर आयन। देन एज वी गो ऑन द दिस डायरेक्शन एज वी गो ऑन डिक्रीजिंग द टेम्परेचर ऑल्सो डिक्रीजेस, सो द मेटल अबो दिस लाइन इज इन लिक्विड स्टेट, ओके, एंड बिलो दैट लाइन इट विल गेट कन्वर्टेड इन टू सॉलिड एट सम पॉइंट, इट विल बी सम परसेंटेज ऑफ सॉलिड, एट सम पॉइंट इट विल बी सम मोर परसेंटेज ऑफ सॉलिड, एंड बिलो दिस लाइन इट विल बी कंप्लीटली सॉलिड, एंड एट रूम टेम्परेचर इट विल बी कंप्लीटली इन सॉलिड स्टेट, ओके। सो this is overall the you can say overall the things that are involved in your ion carbon diagram. Now let us start with one by one, one portion at a time. We'll study one portion at a time, then we'll get all the things that are involved in this diagram, we'll study them one by one. So first is that we have to study three different parts of this diagram. When I'm saying parts, that does not mean this section or this section or this section. When I'm saying parts, it means various things involved in this ion carbon diagram. So first thing that is involved in this ion carbon diagram is phases in FEC diagram. Is diagram mein jo jo phases ion or carbon ki humko mixture form mein separate form mein dekhne milti hai, ये फेजेस हमको क्या करना है, स्टडी करना है। जैसे कि ये लिक्विड फेज है, ओके, दिस लिक्विड इज मिक्सचर ऑफ आयन एंड कार्बन, ओके, सो ये एक फेज हो गई। उसी तरीके से ये Fe3C है, यहाँ पर गामा है, यहाँ पर डेल्टा है, यहाँ पर अल्फा है, सो दीज आर वेरियस फेजेस इन्वॉल्व इन दिस आयन कार्बन डायग्राम, सो वी हैव टू स्टडी देम वन बाय वन। देन सेकेंड वी हैव टू स्टडी द ट्रांसफॉर्मेशंस और रिएक्शंस इन्वॉल्व इन दिस आयन कार्बन सिस्टम। अब ट्रांसफॉर्मेशन या रिएक्शन क्या रहता है, ट्रांसफॉर्मेशन मतलब जैसे ये लिक्विड है, ये लिक्विड को अगर मैं कूल करूँगा तो वो किसी एक स्पेसिफिक मेटल में कन्वर्ट होगा, किसी दो स्पेसिफिक मेटल में कन्वर्ट होगा, वॉट एवर जो भी उसका रिएक्शन का पॉइंट रहेगा, उस रिएक्शन के पॉइंट के हिसाब से, उस रिएक्शन के कंपोजिशन टेम्परेचर के हिसाब से वो मेटल या लिक्विड जो भी कन्वर्जन होने वाला है एक सॉलिड का दूसरे सॉलिड में, किसी एक लिक्विड का दूसरे सॉलिड वन सॉलिड टू में, सो दिस रिएक्शंस दिस ट्रांसफॉर्मेशंस व्हेन द फेजेस आर चेंजिंग, ओके, व्हेन द फेजेस आर चेंजिंग इज कॉल्ड एज योर ट्रांसफॉर्मेशंस और रिएक्शंस इन आयन कार्बन सिस्टम। एंड द नेक्स्ट थिंग दैट वी हैव टू स्टडी इज क्रिटिकल टेम्परेचर्स। सो दिस क्रिटिकल टेम्परेचर्स आर द टेम्परेचर्स एट विच फेज चेंज ऑकर, ओके, ये वो टेम्परेचर है जहाँ पे हमको फेज में कुछ चेंजेस देखने मिलते हैं, किसी सॉलिड फेज का किसी दूसरे सॉलिड फेज में कन्वर्जन होता है, किसी लिक्विड का किसी सॉलिड फेज में कन्वर्जन होता है, सो दीज आर दी क्रिटिकल टेम्परेचर। सो वील स्टडी फर्स्ट फेजेस, सो बिफोर गोइंग टू दैट आई ब्रीफली एक्सप्लेन टू यू दिस डायग्राम, ये डायग्राम कैसी ड्रॉ करना है ये मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो आप पहले एक्स और वाई एक्सिस बना लीजिए, उसके ऊपर ये मार्किंग कर लीजिए, ये टेम्परेचर की मार्किंग कर लीजिए। देन स्टार्ट विथ दिस अपर पोर्शन, इसको छोटा सा एक ट्राइंगल के जैसा आपको यहाँ पर बनाना है, ओके, यू हैव टू ड्रॉ अ स्मॉल ट्राइंगल हियर, इस तरीके से अगर लाइन है तो उसके साथ ऐसा आपको छोटा सा एक ट्राइंगल बनाना है। देन ड्रॉ अ लाइन लाइक दिस, ओके, देन यहाँ से एक दूसरी लाइन इसके मिडल में कनेक्ट करना है, वही लाइन आपको आगे ले जाना है। देन दिस लाइन यू हैव टू मूव ऑन हॉरिजॉन्टल लाइन, और यहाँ से इस तरीके से आपको क्या करना है, एक दूसरी लाइन कनेक्ट करना है इस नीचे वाली हॉरिजॉन्टल लाइन को, ओके, सो ये हमारा पहला रीजन तैयार हो जाएगा। दिस इज पेरिटेक्टिक रीजन या पेरिटेक्टिक एरिया, इसमें पेरिटेक्टिक ट्रांसफॉर्मेशन होता है, इसके लिए इसको मैं पेरिटेक्टिक बोल रहा हूँ, या इसको हम डेल्टा रीजन भी बोलते हैं, बिकॉज डेल्टा आयन इज प्रेजेंट हियर। देन यहाँ से आपको इस तरीके से नीचे आना है,
ओके, देन यू हैव टू ड्रॉ लाइक दिस, ओके, देन इस तरीके से ड्रॉ कीजिए छोटा सा पोर्शन, एंड देन अगेन ड्रॉ ए हॉरिजॉन्टल लाइन। अब यही लाइन से थोड़ा सा नीचे का पोर्शन अगर आप ड्रॉ करोगे तो ये हमारा वाई एक्सिस और ये हमारा एक्स एक्सिस, तो थोड़ा सा रफली ड्रॉ किया है इसलिए। सो इसको आप हल्के से थोड़ा सा स्पेस नीचे से थोड़ा सा स्पेस छोड़ के इसको कनेक्ट कर दीजिए। सो दिस इज अगेन अनदर पोर्शन, ये है हमारा यूटेक्टॉइड ट्रांसफॉर्मेशन का रीजन, ओके। और यहाँ से आपको क्या करना है, सिंपली आखिरी में कुछ लाइंस इसी तरीके से ड्रॉ करना है। सो दिस इज योर थर्ड रीजन विच इज यूटेक्टिक रीजन, ये है हमारा यूटेक्टिक पोर्शन, ओके। सो इस तरीके से हम ये डायग्राम ड्रॉ करेंगे, देन देन आफ्टर ड्राइंग दिस हमको जो अलग अलग चीज़ें इसके ऊपर मार्क करना है तो वो मार्किंग मैं आपको बताता हूँ। सबसे ऊपर यू हैव टू मार्क लिक्विड, सो दिस इज लिक्विड रीजन, ओके। देन उसके नीचे अगर आप आएंगे तो दिस इज गामा प्लस एफ ई थ्री सी, ये एफ ई थ्री सी क्या है वो भी मैं आपको बताता हूँ। उसके नीचे अगर आप आएंगे सो दिस इज अल्फा प्लस एफ ई थ्री सी, एफ ई थ्री इज नथिंग बट सीमेंटाइट जिसको हम कार्बाइड भी बोलते हैं, ओके। ऑन लेफ्ट साइड ये वाला जो पोर्शन है इसमें हमारा अल्फा प्रेजेंट है, ओके, ये वाला जो पोर्शन है इसमें हमारा गामा प्रेजेंट है, और ये वाला जो ट्रायंगुलर पोर्शन है इसमें हमारा डेल्टा प्रेजेंट है। जब हमने लीवर रूल स्टडी किया था तो हमने कुछ आइसोमॉर्फस डायग्राम का स्टडी किया था, इस आइसोमॉर्फस डायग्राम में कुछ इस तरीके से एक लूप हमने स्टडी किया था, लूप के ऊपर के साइड में लिक्विड, नीचे के साइड में सॉलिड था, और लूप के बीच में लिक्विड प्लस सॉलिड था। मतलब जो दो फेजेस जो एक दूसरे से सेपरेट हो रही है इस रीजन में, इस स्पेसिफिक रीजन में हमको वो दोनों भी फेजेस क्या दिखती है, कंबाइंडली साथ में नजर आती है। जैसे कि यहाँ पर है, यहाँ पर ये लिक्विड पोर्शन है, ये वाला ऊपर का, ये वाला जो पोर्शन है ये गामा ऑस्टेनाइट है। अब ये दोनों पोर्शंस जो है ये एक दूसरे से विद द हेल्प ऑफ दिस लूप, और यू कैन से इस ये जो इतना रीजन है इस रीजन से वो दोनों भी एक दूसरे से सेपरेटेड है, बट इस रीजन में ये गामा ऑस्टेनाइट भी रहेगा साथ ही साथ में ये लिक्विड भी रहेगा। सो इसीलिए यहाँ पर गामा प्लस लिक्विड इस तरीके से लिखा है, ओके। सिमिलरली जब ये अल्फा फेज है या ये अल्फा रीजन है जहां पर अल्फा आयन का प्रेजेंस है, अल्फा फेराइट का प्रेजेंस है, और यहां पर गामा ऑस्टेनाइट का प्रेजेंस है, तो ये गामा है, ये अल्फा है, इन दोनों के बीच का ये ट्रायंगुलर रीजन है, इस रीजन में गामा और अल्फा साथ में प्रेजेंट रहेंगे आयन में। सो जो दो रीजन्स रहेंगे जो भी सेपरेटेड रहेंगे, एक स्पेसिफिक दो फेजेस रहेंगी जो कि एक रीजन से सेपरेटेड रहेगी, तो वो रीजन में वो दोनों भी फेजेस प्रेजेंट हमको देखने मिलती है। सिमिलरली ये जो छोटा सा ट्रायंगुलर पोर्शन है यहाँ पर डेल्टा है, ओके, यहाँ पर गामा है इस बड़े पोर्शन में, तो ये डेल्टा ये गामा इन दोनों के बीच का ये छोटा सा ट्रायंगुलर रीजन, यहाँ पर डेल्टा प्लस गामा प्रेजेंट है। सिमिलरली यहाँ पर डेल्टा है, इस लाइन के ऊपर लिक्विड है, सो इस लिक्विड पोर्शन से ये डेल्टा वाला पोर्शन इस रीजन से सेपरेटेड है, तो इस रीजन में डेल्टा प्लस लिक्विड प्रेजेंट रहेगा। सो यहाँ पर मुझे देखने मिलता है यहाँ पर डेल्टा प्लस लिक्विड, ओके। सिमिलरली यहाँ पर जो है ये लिक्विड रीजन है, या इस साइड में जो है वो हमारा सीमेंटाइट है एफ ई थ्री सी, तो यहाँ पर लिक्विड प्लस एफ ई थ्री सी मतलब कार्बाइड साथ में प्रेजेंट है, ओके। सो लाइक वाइज सभी जगह पर ये ऐसे हमको कंबाइंड फेजेस देखने मिलेंगी, पर हमको जो इसमें फेज स्टडी करना है वो जो प्योरली सिंगल फॉर्म में है, मतलब सेपरेट है, जैसा ये लिक्विड है, ये सिर्फ लिक्विड फॉर्म में है, ये टोटल हमारा आयन और कार्बन का लिक्विड फॉर्म है, उसी तरीके से हमको एक और सिंगल फेज देखने मिलती है जो कि है गामा ऑस्टेनाइट, साथ ही साथ में हमको एक सिंगल फेज देखने मिलती है जो कंबाइंड स्टेट में नहीं है, दैट इज योर अल्फा फेराइट। अगेन वी सी वन मोर सेपरेट फेज, ओके, दैट इज डेल्टा आयन। सो दिस डेल्टा आयन, दिस गामा ऑस्टेनाइट, दिस अल्फा फेराइट, ओके, दिस लिक्विड,
दिस सीमेंटाइट Fe3C, यहाँ पर Fe3C सेपरेट फेज में है. सो जो सेपरेट फेज में प्रेजेंट है ऐसे फेजेस हमको क्या करना है, सेपरेट स्टेट में प्रेजेंट है ऐसी फेजेस हमको क्या करना है, अभी स्टडी करना है. ओके यहाँ पर पेरिटेक्टिक रिएक्शन होती है, यहाँ पर यूटेक्टिक रिएक्शन होती है, और यहाँ पर यूटेक्टॉइड रिएक्शन होती है. ये तीनों भी रिएक्शन हम बाद में डिस्कस करेंगे. ये जो पॉइंट्स लिखे दिख रहे हैं 2, ये 4.3, ओके ये 0.25, ये 0.8, उसके बाद में यहाँ पर 0.018. सो दीज पॉइंट्स आर नथिंग बट परसेंटेज ऑफ कार्बन प्रेजेंट एट दैट पॉइंट. उस पॉइंट पे, उस टेम्परेचर पे जो कार्बन का परसेंटेज है वो हमको यहाँ पर लिखा हुआ दिखता है. सो दिस इज ओवरऑल योर आयन कार्बन डायग्राम. लेट अस बिगिन विद द फेजेस. सो फेज नंबर 1 इज योर अल्फा फेराइट. जो पहली फेज हमको स्टडी करना है दैट इज अल्फा फेराइट. ओके सो आपको कहाँ दिखता है अल्फा फेराइट? वी आर मूविंग फ्रॉम नाउ डाउनवर्ड टू अपवर्ड डायरेक्शन. हम नीचे से ऊपर की तरफ मूव कर रहे हैं. दिस स्पेसिफिक रीजन, ये जो छोटा सा गैप है इस वाई एक्सिस और इस लाइन के बीच का, ये है हमारा अल्फा फेराइट. देखो ध्यान में रखना, कभी भी जो पॉइंट इस डायरेक्शन में है, जो भी अलॉय, जो भी मेटल इस डायरेक्शन में है, इसका परसेंटेज इस पोर्शन में ज़्यादा रहेगा और इस पोर्शन में कम रहेगा. वहीं पर जो मेटल इस डायरेक्शन में प्रेजेंट है या इस जगह पर प्रेजेंट है उसका परसेंटेज यहाँ पर ज़्यादा रहेगा और यहाँ पर कम रहेगा. सिंस हियर फेरस इज रिटन, दैट मीन्स आयन इज प्रेजेंट हियर. नाउ दैट आयन इज हैविंग मोर परसेंटेज नियर टू वाई एक्सिस. ओके नाउ देयरफॉर ये जो भी फेज हमको इसके नजदीक दिखेगी वो रहेगी फेराइट. सो दिस इज योर अल्फा फेराइट विच इज ए स्टेबल फॉर्म ऑफ आयन एट रूम टेम्परेचर. ये स्टेबल फॉर्म है आयन का रूम टेम्परेचर पे, जिसको हम बोलते हैं अल्फा फेराइट. ओके दिस इज योर अल्फा फेराइट, दिस पोर्शन, यहाँ पर हमको अल्फा फेराइट देखने मिलता है. नाउ दिस अल्फा फेराइट इज सॉल्यूबल, और यू कैन से कार्बन इज सॉल्यूबल इन दिस अल्फा फेराइट अप टू 0.025%. अब ये मैक्सिमम सॉल्युबिलिटी मुझे कहाँ देखने मिलेगी? ये कर्व जिस तरीके से मूव हो रहा है, अगर ये इस तरीके से मूव हो रहा है, इस तरीके से इसका शेप है, तो ये शेप में सबसे राइट साइड वाला जो पॉइंट रहेगा इस शेप में, जैसे कि ये शेप है, ये ऐसा ट्रायंगल की जैसा शेप दिख रहा है. ओके सो ये जो ट्रायंगुलर शेप है या इस टाइप का जो शेप है, इसमें जो सबसे राइट वाला पॉइंट रहेगा दैट विल बी द मैक्सिमम सॉल्युबिलिटी ऑफ दैट फेज इन कार्बन. मतलब सॉरी ऑफ दैट कार्बन इन दैट फेज, उस कार्बन का मैक्सिमम सॉल्युबिलिटी ये इस राइट वाले पॉइंट पर देखने मिलेगा, जैसे कि ये वाला पोर्शन है. सो इस पोर्शन के लिए, इस फेज के लिए मैक्सिमम कार्बन जो इसमें सॉल्युबल हो सकता है दैट इज गिवन बाय दिस पॉइंट. ओके एंड दिस पॉइंट, इसको दो रेफरेंस चीजें हैं, एक है रेफरेंस टेम्परेचर और दूसरा है रेफरेंस कंपोजिशन. सो 2% मैक्सिमम 2% गामा ऑस्टेनाइट इज सॉल्यूबल इन, सॉरी मैक्सिमम 2% ऑफ कार्बन इज सॉल्यूबल इन गामा ऑस्टेनाइट एट से 1149 डिग्री सेल्सियस. सिमिलरली ये जो अल्फा फेराइट है इट इज मैक्सिमम सॉल्यूबल, इसमें कार्बन जो मैक्सिमम सॉल्यूबल है इट इज 0.025% एट 727 डिग्री सेल्सियस. ये A1 जो लाइन दिख रही है ना, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट लाइन, जो सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है इस फेज डायग्राम का. इसको 727 डिग्री सेल्सियस में अगर बोलूँ तो इस 727 डिग्री सेल्सियस पे जो कार्बन मैक्सिमम सॉल्यूबल है अल्फा फेराइट में, मीन्स अल्फा फेराइट में कार्बन मिक्स होता है एट मैक्स 0.02%. ओके अब यही अल्फा फेराइट जब और हीट किया जाता है अबो 727 डिग्री सेल्सियस, इट गेट्स कन्वर्टेड इनटू सम अदर फॉर्म. ओके इट गेट्स कन्वर्टेड इनटू सम अदर फॉर्म, दूसरे फॉर्म में इसका कन्वर्जन होता है, और वो कन्वर्जन होता है 912 डिग्री सेल्सियस पे. सो इट ट्रांसफॉर्म्स टू फेस कार्बन सेंटर्ड गामा ऑस्टेनाइट एंड एट 912 डिग्री सेल्सियस. ओके
नाउ इफ यू सी दिस फेस, अगर इस फेस को हमने माइक्रोस्ट्रक्चर माइक्रोस्कोप के नीचे अगर देखे, अगर इसको हमने स्टडी किए, इसको टेस्ट अगर किए, सो इट इज रिलेटिवली सॉफ्ट एंड डक्टाइल फेस बिकॉज द परसेंटेज ऑफ कार्बन इज वेरी लेस हियर. कार्बन जितना कम है उतना कम मेटल हार्ड रहता है. ओके, ये चीज ध्यान में रखना, जितना ज्यादा कार्बन है उतना ज्यादा मेटल हार्ड और ब्रिटल बनेगा. सो यहाँ पर आयन ज्यादा है एंड कार्बन इज लेस, सो देयरफॉर द अमाउंट द अल्फा फेराइट फेज इज रिलेटिवली सॉफ्ट एंड डक्टाइल. इट्स हार्डनेस इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल्स टू 80 ब्रिनिल हार्डनेस नंबर BHN. ओके, इट इज फेरोमैग्नेटिक अप टू 768 डिग्री सेल्सियस, 768 डिग्री तक वो फेरोमैग्नेटिक है एंड इट बिकम्स पैरामैग्नेटिक अबो 768. फेरोमैग्नेटिक मतलब उसके अंदर हमको मैग्नेटिज्म देखने मिलता है, इट शोज मैग्नेटिज्म. ओके, एंड एट दिस 768 डिग्री सेल्सियस वेयर द अल्फा फेराइट चेंजेस फ्रॉम फेरोमैग्नेटिक टू पैरामैग्नेटिक और फ्रॉम पैरामैग्नेटिक टू फेरोमैग्नेटिक, दिस टेम्परेचर इज कॉल्ड एज क्यूरी टेम्परेचर. ये अल्फा फेराइट ये वाला पोर्शन है. ओके, दिस इज योर अल्फा फेराइट. ओके, जैसे जैसे इसका टेम्परेचर बढ़ेगा वैसे वैसे इसकी फेज में भी चेंज आएगी. सो ये अल्फा फेराइट इट विल गेट कन्वर्टेड टू गैमा ऑस्टेनाइट. ओके, सिंस गैमा ऑस्टेनाइट दूसरी फेज हमको यहाँ पर देखने मिल रही है, सो विल स्टडी गैमा ऑस्टेनाइट नेक्स्ट. सो नेक्स्ट फेज इज गैमा ऑस्टेनाइट विच इज एन इंटर स्टीशियल सॉलिड सोल्यूशन ऑफ कार्बन इन एफसीसी गैमा आयन. देखो हमने कूलिंग कर्व स्टडी किया था, आयन का कूलिंग कर्व हमने कुछ इस तरीके से स्टडी किया था, बराबर इस तरीके से कुछ उसका डायग्राम था. तो यहाँ पर डेल्टा प्रेजेंट था, यहाँ पर गामा प्रेजेंट था, देन यहाँ पर अल्फा था, देन यहाँ पर दूसरा अल्फा था, बराबर है. इस तरीके से कुछ हमने वो डायग्राम स्टडी किए थे. सो दिस इज डेल्टा विच इज प्रेजेंट एट हायर टेम्परेचर, दिस इज गामा आयन, दिस इज अगेन दिस इज आयन कूल सॉरी मेल्टिंग, ये हमारा कूलिंग कर्व है आयन का. सो जैसा हमने आयन को मेल्ट किया वैसे हम उसको क्या कर रहे हैं, सॉलिडिफाई कर रहे हैं. सो जैसे जैसे सॉलिडिफाई कर रहे हैं अलग अलग फेजेस हमको यहाँ पर देखने मिल रही है. सो दिस इज योर डेल्टा आयन, दिस इज गामा आयन, दिस इज अल्फा आयन, दिस इज अगेन अल्फा आयन विच इज मैग्नेटिक, दिस इज नॉन मैग्नेटिक, लाइक दिस. ओके, नाउ दिस ऑस्टेनाइट, सिंस इस पूरी सिस्टम में हमारे साथ आयन तो है ही है, साथ ही साथ में क्या है, कार्बन भी प्रेजेंट है. सो देयरफॉर हम क्या करते हैं कि इस ऑस्टेनाइट को जब स्टडी करते हैं, सो इट मीन्स दैट दिस गामा आयन इज कंबाइंड विथ योर कार्बन एंड दैट गामा आयन कंबाइंड विथ कार्बन इज कॉल्ड एज गामा ऑस्टेनाइट और सिंपली ऑस्टेनाइट. सो देयरफॉर गामा ऑस्टेनाइट इज एन इंटरस्टीशियल सॉलिड सॉल्यूशन. अब इंटरस्टीशियल मतलब जो खाली स्पेस रहेगी दोनों आयन के एटम्स के बीच में, तो ये स्पेस क्या करेगा, कार्बन ऑक्यूपाई करेगा. सो उनका क्या बनेगा, वहां पर अलॉय फॉर्म होगा एंड दैट अलॉय इज नथिंग बट गामा ऑस्टेनाइट. ओके, नाउ दिस गामा ऑस्टेनाइट इज प्रेजेंट इन दिस रीजन, ये जो दिख रहा है ना ये वाला, यहाँ पर एक छोटा ट्रायंगल है ये वाला, इतना इतना रीजन जो है ये पतंग के जैसा जो शेप है, काइट लाइक शेप. सो दिस इज योर गामा ऑस्टेनाइट. ओके, नाउ दिस गामा ऑस्टेनाइट इज हैविंग द कार्बन दैट इज मैक्सिमम सॉल्यूबल इन दिस गामा ऑस्टेनाइट इज 2%. 2% तक वो मैक्सिमम सॉल्यूबल है कार्बन इसके अंदर, और वो भी 1147 डिग्री सेल्सियस पर, मीन्स इस टेम्परेचर लाइन पर. एट दिस टेम्परेचर लाइन द मैक्सिमम सॉल्यूबिलिटी ऑफ कार्बन इज 2%. ओके, नाउ अगेन दिस गामा इज अ सॉफ्ट मैलिएबल एंड नॉन मैग्नेटिक फेज. सिंस अल्फा फेराइट हैज लॉस्ट इट्स मैग्नेटिज्म, फेरोमैग्नेटिज्म अबो 768, तो 768 डिग्री सेल्सियस से ऊपर जो भी फेज रहेगी इट विल बी नॉन मैग्नेटिक फेज. ओके, सो इट इज सॉफ्ट, इट इज नॉन मैलिएबल, इट इज नॉन मैग्नेटिक एंड इट ट्रांसफॉर्म्स टू BCC डेल्टा फेराइट एट 1400 डिग्री सेल्सियस. तो ये है हमारा 1400 डिग्री सेल्सियस का लाइन, इसके ऊपर इस गामा ऑस्टेनाइट का कन्वर्जन हो जाता है डेल्टा फेराइट में. ओके, नाउ दिस डेल्टा फेराइट इज
अनदर फॉर्म ऑफ द आयन एंड कार्बन अलॉय. ओके, नाउ दिस डेल्टा फेराइट इज प्रेजेंट एट हायर टेम्परेचर्स अबोव देन 1400 डिग्री सेल्टीग्रेड. नाउ दिस ऑस्टेनाइट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस, क्योंकि ये ऑस्टेनाइट से ही हम बहुत सारे हमारे स्टील और कास्ट आयन के अलॉयज का ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं. ओके, सिंस इट इज नॉट स्टेबल बिलो यूटेक्टिक टेम्परेचर, ये 727 डिग्री सेल्सियस से नीचे बिल्कुल स्टेबल नहीं रहता. ये ऑस्टेनाइट जो है इट इज अ सॉलिड फेज, रिमेंबर दैट थिंग. मैं सॉलिड फेजेस के बारे में बात कर रहा हूँ, ये एक सॉलिड फेज है. ओके, और यूटेक्टिक ट्रांसफॉर्मेशन में क्या होता है, एक सॉलिड फेज से दो नई सॉलिड फेजेस हमको क्रिएट हुई भी मिलती है. सो दिस सॉलिड वन गेट्स कन्वर्टेड बिलो दिस टेम्परेचर लाइन, बिलो दिस स्पेसिफिक पॉइंट इन टू सॉलिड टू एंड सॉलिड थ्री. सॉरी, दिस इज यूटेक्टॉइड दिस इज यूटेक्टिक टेम्परेचर एंड बिलो दिस टेम्परेचर लाइन द ट्रांसफॉर्मेशन हैपन्स एंड द सॉलिड वन गेट्स सेपरेटेड, सॉलिड टू एंड सॉलिड थ्री गेट्स सेपरेटेड फ्रॉम ईच अदर फ्रॉम सॉलिड वन. सॉलिड वन से उनका डिकम्पोजिशन होता है, सेपरेट हो जाते हैं अल्फा फेराइट और सीमेंटाइट में, Fe3C में. ओके, दिस इज योर गैमा ऑस्टेनाइट. नाउ नेक्स्ट वन हियर इज योर डेल्टा फेराइट, वो है मेरा डेल्टा फेराइट. Now this delta ferrite is an interstitial solid solution of carbon in BCC delta ion. जो delta ion present है higher temperatures पे, ये delta ion बताया ना मैंने, so इस delta ion के साथ में carbon combine होता है and it forms delta ferrite. Now this delta ferrite is interstitial solid solution of carbon in BCC delta ion. ये जो भी BCC form का delta ion रहेगा, इसके साथ में carbon combine होगा, वो भी interstitial sites पे, जो खाली जगह रहेगी वहां पे, एंड इट विल फॉर्म डेल्टा फेराइट. नाउ दिस डेल्टा फेराइट इज हैविंग सेम स्ट्रक्चर एज दैट ऑफ अल्फा फेराइट. अल्फा फेराइट की जैसे ही उसका स्ट्रक्चर है, बट इट इज स्टेबल अबो 1400 डिग्री सेल्सियस एंड इन बिटवीन 1539 डिग्री सेल्सियस, क्योंकि 1539 डिग्री सेल्सियस के ऊपर जो भी आयन है इट मेल्ट्स, वो क्या हो जाता है, मेल्ट हो जाता है. So these are the three important phases of this ion carbon diagram, and moving ahead we'll see the next phase, which is the carbide or Fe3C. So this Fe3C is present in this right region, ये जो right side का portion है ना, इसमें वो present है, तो इसीलिए यहाँ पर cementite लिखा है. Okay, this region or the cementite is present. Now this carbide or this cementite is an intermetallic compound which is metastable and it remains as a compound indefinitely at room temperature T. ये एक compound है actual में, Fe3C. It is a compound, intermetallic compound which is formed at higher percentages of carbon. जहाँ पर carbon का ज़्यादा percentage है, वहाँ पर ये फॉर्म होता है, एंड बट इट कैन डिकम्पोज वेरी स्लोली विद इन सेवरल ईयर्स इन टू अल्फा फेराइट, उसका कन्वर्जन हो जाता है अल्फा फेराइट एंड कार्बन के ग्राफाइट्स में एट 650 टू 700 डिग्री सेल्सियस पे. ओके, नाउ द कार्बन कंटेंट ऑफ दिस Fe3C इज 6.6% बाय वेट, मतलब 6.6% इज वेरी हायर परसेंटेज ऑफ कार्बन, एंड दैट्स वाई दिस इज ए हार्ड फेज. इट इज वेरी हार्ड, एक्सट्रीमली हार्ड एंड ब्रिटल फेज. आपने सुना होगा कई बार की कार्बाइड की टिप्स हम यूज करते हैं कटिंग टूल्स के ऊपर, सो वो कार्बाइड की टिप और दूसरा कुछ नहीं है, यही वो कार्बाइड है. इट इज फेरोमैग्नेटिक अप टू 210 डिग्री सेल्सियस, 210 डिग्री तक वो फेरोमैग्नेटिक है, उसके ऊपर नॉन मैग्नेटिक या फिर पैरामैग्नेटिक वो फेज हो जाती है. सो दिस इज योर सीमेंटाइट विच इज प्रेजेंट ऑन दिस लाइन 6.67%. ओके, and now these are the four important phases of this ion carbon diagram. We'll quickly revise them. Okay, so carbon is an interstitial impurity in ion, jo bhi steel hai uske andar wo interstitial
इम्प्योरिटी बोल के रहता है, इट फॉर्म्स अ सॉलिड सॉल्यूशन विथ अल्फा गामा एंड डेल्टा फेजेस ऑफ आयन, अल्फा के साथ में, गामा के साथ में, डेल्टा के साथ में अलॉय फॉर्म करता है। इसकी मैक्सिमम सॉल्युबिलिटी जो है बीसीसी अल्फा फेराइट में इट इज 0.025, गामा ऑस्टेनाइट में 2%, ओके। देन मैक्सिमम सॉल्युबिलिटी इन एफसीसी ऑस्टेनाइट इज 2.14% और इट इज ऑल्सो सेड 2% एट 1147 डिग्री सेल्सियस। द मैकेनिकल प्रॉपर्टीज के बारे में अगर बात करें तो सीमेंटाइट इज वेरी इंपॉर्टेंट हियर, विच इज वेरी हार्ड एंड ब्रिटल मटेरियल, इट कैन स्ट्रेंथन स्टील्स। Then mechanical properties also depend on the microstructure, that is how ferrite and cementite are mixed. ये जो दिख रहा है ये combined mixtures जो दिख रहा है इसके ऊपर भी हमारे steel का जो mechanical properties है वो भी depend करता है। ये austenite क्या है, ये cementite क्या है, ये हम एक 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 चीज़ें study करेंगे, but अभी हम सिर्फ तीन चीज़ें study करेंगे, चार चीज़ें, phases। Magnetic properties के बारे में अगर बात करें तो alpha ferrite is magnetic below 768 degree Celsius, austenite is non-magnetic, delta ferrite is also non-magnetic, okay. Now this was about phases. Phases भी बोलने के बाद single जो phases है separate form में, जैसे ये gamma है, जैसे ये alpha है, ये delta है।